देखिए रीजनिंग का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर चुटकियों में दे सकते हैं। देखिए ये 10 कैसे बना दोस्तों, तो 1 + 4 + 5 को जोड़ेंगे तो 4 और 1 5 और 5 यहाँ 10 आया। देखिए 10 आ रहा। इसी प्रकार दोस्तों 2 + 4 + 3 2 4 6 और 3 9 आ गया। तो यहाँ आएगा क्वेश्चन मार्क की जगह पर 9 देखेंगे तो किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर बी राइट आंसर है। ये SSC 10+2 2017 में पूछा गया।